प्यारे दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है। एक बहुत बड़े मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। बादशाह बहुत नेक दिल और बहादुर था। अपनी रियाया की फलाह व बहबूद का बहुत ख्याल रखता था। उसकी पूरी सल्तनत में लोग खुशहाल थे और अमन व अमान कायम था। वक्त गुजरने के साथ साथ उस सल्तनत के हालात थोड़े ख़राब होना शुरू हो गए। उसे भी हर रोज़ कोई न कोई बुरी खबर मिलती। एक दिन बादशाह ने सोचा कि अपनी रियाया के हालात जानने के लिए भेस बदल कर सल्तनत का दौरा करूंगा। बादशाह अपने सादा कपड़ों में मलबूस साथ वाले गांव में पहुंचा। वो अकेला सफ़र करके गया था। वहां पर उसने एक बूढ़े किसान को देखा जो खेतों में काम कर रहा था। बादशाह ने उस बूढ़े किसान से बातचीत की और उसकी मेहनत और खुलूस को देखकर बड़ा मुतासिर हुआ। बादशाह ने किसान से पूछा, ऐ बूढ़े, तू इतनी मेहनत क्यों करता है? तुम्हारी उम्र भी ज़्यादा है, फिर भी तुम दिन रात काम में मशगूल रहते हो। बूढ़े किसान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जनाब, मैं अपने बच्चों और बाकी ख़ानदान के लिए काम करता हूँ ताकि उनका मुस्तकबिल रोशन हो। अल्लाह हमें मेहनत करने का हुक्म देता है और हमें रिज़्क देने वाला वही है। बादशाह ने सोचा, ये बूढ़ा किसान वाकई एक नेक और साहले इंसान है जो अल्लाह की रज़ा के लिए मेहनत करता है। बादशाह उससे इजाज़त लेकर आगे बढ़ गया। पूरी सल्तनत का चक्कर लगाने के बाद जब वो अपने महल में वापस लौट आया तो कुछ दिनों बाद बादशाह को वो बूढ़ा किसान याद आया। तो उसने बूढ़े किसान को दरबार में बुलाया और उसे इनाम व इकराम से नवाजा और खूब खातिर खिदमत की। बादशाह ने ऐलान किया, ये बूढ़ा किसान हमारी सल्तनत के लिए एक मिसाल है। इसकी मेहनत, इखलास और तकवा काबिल तहसीन है। तमाम रियाया को इस किसान की तरह अच्छा और नेक बनना चाहिए। ये सुनकर बूढ़े किसान ने आजिज़ी से कहा, बादशाह सलामत, ये सब कुछ अल्लाह ताला की मेहरबानी है। हमें हमेशा मेहनत करनी चाहिए और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए दूसरे लोगों की मदद करना चाहिए। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से ये सबक मिलता है कि हमें हमेशा अल्लाह ताला की रज़ा के लिए मेहनत करनी चाहिए और खुलूस के साथ अपना काम करना चाहिए। अल्लाह हमेशा हमारे साथ होता है और हमें इनाम देता है। प्यारे दोस्तों, आज की ये छोटी सी प्यारी सी कहानी कैसी लगी है, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा।